सब्सक्राइब कीजिए अनिस हेल्थ यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन दबाएं हेल्थ से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल के अंदर। हम बात करेंगे दोस्तों फेंसिडिल डिकंजेस्टेंट सिरप के बारे में। तो दोस्तों इसके अंदर हम कुछ चीज़ों के ऊपर रोशनी डालेंगे, लेकिन इस सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कुछ चीज़ों का आप यहाँ पर ख्याल ज़रूर रखें। कोई भी प्रोडक्ट अगर आप मेडिसिनल इस्तेमाल कर रहे हो तो डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें, वरना आपको इसके रिएक्शन हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे फेंसिडिल के बारे में। तो ये एक बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है कफ के अंदर, और अगर आपको कफ के साथ कोल्ड हो रहा है तो उसके अंदर भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं और बहुत सारे नुकसान भी हैं। तो दोस्तों इसके ऊपर हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं इसके अंदर जो कंटेन करता है डेक्स्ट्रोमेथोरेपान हाइड्रोक्लोराइड। ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट है जो एंटी म्यूकोलाइट है, यानी कि म्यूकस मेम्ब्रेन के अंदर जो हमारे हलक के अंदर जो म्यूकस बनता है, जो सेमुड़ बनता है, उसको निकालने में काम करता है। एक्सपेक्टोरेंट के तौर पे भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। एंटीथेसिव यानी खांसी के लिए इसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों ये तो रही इसके इस्तेमाल की बात। अब बात करेंगे इसके प्राइस के बारे में। दोस्तों प्राइस के ऊपर अगर डिस्कशन की जाए तो ये बहुत ही रीजनेबल प्रोडक्ट है और दूसरे प्रोडक्ट से एक तरह से देखा जाए तो सस्ता भी पड़ता है। वैसे मैं आपको बता दूं ये अबाउट कंपनी ने बनाया हुआ है। प्राइस की बात हम बात करेंगे, ये है तो 62 रुपये 70 पैसे का प्रोडक्ट है, आपको 63 रुपये में मार्केट में मिल सकता है। अब बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो उससे पहले हम बात करेंगे इसके डोसेस के बारे में। डोसेस के ऊपर अगर बात की जाए तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ 2.5 ml यानी कि 1.25 ml, 2.5 ml, 5 ml, 7 ml और 10 ml, इस तरह से इसका ढक्कन के ऊपर ml का रहता है। लेकिन आप इसको डोसेस कैसे एडजस्ट करेंगे अगर बच्चा 4 साल से 6 साल का है तो सुबह शाम 2.5 ml देंगे, और बच्चा को ज़्यादा सफरिंग है तो उसको 3 टाइम देंगे 2.5 ml, और उससे बड़ा है तो 5 ml देंगे। अगर ज़्यादा सफरिंग है तो 3 टाइम देंगे। तो दोस्तों ये थे कुछ इसके यूजेस, किस तरह से इसके डोसेस हम एडजस्ट करेंगे। डॉक्टर की सलाह डोसेस के ऊपर बहुत ज़रूरी है, और डॉक्टर की सलाह आप ज़रूर ले लें सफरिंग के मामले के अंदर, क्योंकि डॉक्टर आपको देखकर ही इसको देता है। दूसरी दोस्तों अब बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। साइड इफ़ेक्ट की अगर बात की जाए तो यहाँ पर 2-3 चीज़ें ज़रूर याद रखिए, क्योंकि इसके अंदर जो साइड इफ़ेक्ट होता है, जो बच्चा बहुत ज़्यादा रोता है और उसको अगर हम ये खांसी के लिए दे रहे हैं, खांसी हो रही है, तो उसको नींद तो आ जाएंगी, लेकिन एक वक्त के बाद वो वेकअप हो जाएगा, यानी कि उठ जाएगा। दूसरा, नशे के तौर पे इसको आदत लग जाएंगी, हमेशा ये सोने के लिए ही इसको इस्तेमाल करेगा। तीसरी बात यहाँ पर ये बात याद रखें कि जब भी हम इसको इस्तेमाल करेंगे तो ओवरडोज ना होने दें। तो दोस्तों इस तरह से इसके साइड इफ़ेक्ट होंगे। अब मैं बता दूं आपको कि अगर आप हमारा ये यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो इसको लाइक ज़रूर कर दें। अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करके इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।